Eating too much, still feeling hungry every time, and still crave for more food. Let's talk about leptin resistance then. लेप्टिन ये एक हार्मोन होता है जो फैट सेल में बनता है। लेप्टिन हार्मोन का एक मेन जॉब होता है ब्रेन को बताना टू यूज ओवर बॉडीज फैट स्टोर फॉर एनर्जी। लेप्टिन रेजिस्टेंस तब होता है जब हाइपोथैलेमिक सेल्स इन द ब्रेन स्टॉप रिकॉग्नाइजिंग द लेप्टिन सिग्नल्स। एज अ रिजल्ट ब्रेन को ये पता ही नहीं चलता है कि इनफ फूड ऑलरेडी आ गया है, और ब्रेन को दिखता है कि इट्स एन स्टारवेशन मूड एंड ब्रेन डिमांड्स करता है मोर फूड। आप जो कुछ खाते हो वो डायरेक्ट फैट स्टोरेज में जाता है विदाउट बीइंग यूज्ड एज एन एनर्जी, जिससे प्रॉब्लम और वर्स्ट होते जाता है। अगर आपको लेप्टिन रेजिस्टेंस है तो चाहे आप पूरे दिन जिम में रहो, पूरा दिन वर्कआउट करो, या रैबिट की तरह दिन भर कुछ न कुछ वेजिटेबल्स खाओ, स्टिल नथिंग विल हैपन, वेट कम नहीं होगा। करेक्टिंग लेप्टिन इशू इज अ वेरी इंपॉर्टेंट इन दिस केस। बहुत सारे स्टडीज में ये भी दिया गया है कि अगर फैट बर्न करना है तो लेप्टिन लेवल्स को कम करना बहुत जरूरी है। सो व्हाट कॉजेज द लेप्टिन रेजिस्टेंस इन द फर्स्ट प्लेस? इट्स क्रोनिक इन्फ्लेमेशन। क्रोनिक इन्फ्लेमेशन डल्स द ब्रेन लेप्टिन रिसेप्टर साइट्स, जिससे लेप्टिन का जो काम होता है पेट भरने के बाद ब्रेन को सिग्नल देना वो इम्पेयर्ड हो जाता है, जिससे हाई लेवल्स ऑफ लेप्टिन की वजह से यू मे फील फटीग, इट विल बी डिफिकल्ट टू डू द एक्सरसाइजेस एज वेल, जिससे आपको और ज़्यादा इन्फ्लेमेशन हो सकता है। अगर ये इंफॉर्मेशन जान के आपको अगर लगता है कि आपको लेप्टिन रेजिस्टेंस है तो नीड नॉट टू वरी अबाउट इट, इट कैन बी करेक्टेड। My name is Dhyanesh. By profession, I'm a software engineer, and by choice, I'm a health coach. I'm helping thousands of people to correct the leptin resistance. Let's connect for more details about you. Bye.